आज हम बनाने वाले पैराग्लाइड। आज जो वीडियो देखते जाए, पहले हमने डबल टू बनाया है, उसके बाद में उससे साइड में ऐसे लाइन लगा दी है जैसे आप देख सकते हो। उसके बाद में हमने उसका सिर बना दिया है, फिर चूंच लगा दी है, फिर अब उसके पैर बना रहे हैं। हमने उससे पूंछ बना दी है, दिल बहुत ऊंचे हैं एक दूसरे में।